Good morning. डियर स्टूडेंट, आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। गुड मॉर्निंग सर। सर, हम सभी अच्छे हैं। सर, हम आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहते हैं। आज जब हम स्कूल आ रहे थे तो हमें कई सारे स्टूडेंट, कई सारे लोग मिले जो हमें सेव ट्री, सेव वाटर, स्टॉप पॉल्यूशन, स्टॉप एयर पॉल्यूशन जैसी बातें बता रहे थे और हमें समझा रहे थे कि इन्वायरमेंट हमारे फ्यूचर के लिए बहुत ज़रूरी है। अच्छा इन्वायरमेंट अच्छे भविष्य के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम हमारे इन्वायरमेंट को स्वच्छ नहीं रख पाएंगे तो इससे हमारे फ्यूचर के लिए नुकसान होगा। सर, उन्होंने अपने चेहरे पे मास्क लगा रखे थे और वो हमें भी मास्क दे रहे थे। सर, आप हमें बता सकते हैं कि इन्वायरमेंट और फ्यूचर का क्या रिलेशन है? उन सभी ने अपने चेहरे पे मास्क क्यों लगा रखे थे और वो हमें ऐसा क्यों कह रहे थे कि अच्छा इन्वायरमेंट अच्छे भविष्य के लिए बहुत ज़रूरी है? सर, आप हमें एक्सप्लेन कर सकते हैं ताकि हम भी हमारे दोस्तों को इसके बारे में बता सकें, ताकि वो भी पर्यावरण प्रदूषण को स्वच्छ करने में अपना अपना योगदान दे सकें, पर्यावरण के प्रति अपनी अपनी जिम्मेदारी निभा सकें और आगे भी हम इस विषय में लोगों को जागरूक कर सकते हैं कि पर्यावरण प्रदूषण को कम करना बहुत ज़रूरी है, पर्यावरण को स्वच्छ बनाना अत्यंत आवश्यक है। ज़रूर, मैं आप सभी को पर्यावरण एवं पर्यावरण प्रदूषण के बारे में जानकारी दूंगा। इससे संबंधित सभी विषयों पर आप लोगों को बताऊंगा। मुझे ये जानकर बहुत खुशी मिली कि आप सभी विद्यार्थी इतनी छोटी उम्र में पर्यावरण एवं पर्यावरण प्रदूषण के बारे में कितने गंभीर हैं। आप सभी पर्यावरण को स्वच्छ बनाने, पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में अपना अपना योगदान देना चाहते हैं, पर्यावरण एवं पर्यावरण प्रदूषण के प्रति अपनी अपनी जिम्मेदारी समझते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पर्यावरण प्रदूषण के बढ़ने के पीछे एक प्रमुख कारण यह भी है कि अधिकांश व्यक्ति, अधिकांश लोग इस बारे में अपनी अपनी जिम्मेदारी नहीं समझते, वो इसके प्रति कोई ध्यान नहीं देते और इसी कारण पर्यावरण प्रदूषण की समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। इस वीडियो के जरिए मैं उन लोगों को ये समझाने की कोशिश करूँगा कि जब आप जैसे विद्यार्थी इतनी छोटी उम्र में पर्यावरण और पर्यावरण प्रदूषण को लेके इतने गंभीर हैं, पर्यावरण और पर्यावरण प्रदूषण के प्रति अपनी जिम्मेदारी समझते हैं और अपना योगदान पर्यावरण को स्वच्छ और पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में देना चाहते हैं, तो उन लोगों को भी आप लोगों से प्रेरणा लेनी चाहिए कि वो भी पर्यावरण प्रदूषण को कम करने और पर्यावरण को स्वच्छ बनाने में अपना अपना योगदान दें। तो चलिए अब हम पर्यावरण प्रदूषण के बारे में समझते हैं। पर्यावरण प्रदूषण वैसे तो कई तरह का होता है, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, भूमि प्रदूषण, और हम इन सभी प्रदूषणों के बारे में धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। इनसे हमें क्या नुकसान होता है वो भी समझने की कोशिश करेंगे और हमें ही नहीं, पेड़ पौधे, पशु पक्षियों को भी इसका क्या क्या नुकसान भुगतना पड़ता है वो भी हम समझेंगे और हम ऐसे कौन कौन से कार्य कर सकते हैं कि हम प्रदूषण को कम कर सकें, चाहे वायु प्रदूषण हो या जल प्रदूषण हो, उनको हम कम कर सकते हैं, कौन कौन से अल्टरनेट वर्क कर सकते हैं, ये सब हम जानने की कोशिश करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण के बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे, इससे क्या क्या बीमारियां हो रही है, क्या क्या नुकसान हमें भुगतना पड़ रहा है, जानवरों को, पेड़ पौधों को, वो सभी चीज़ें हम इसमें पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो आप सब ध्यान से इसको समझें और देखें। तो स्टार्ट करते हैं वायु प्रदूषण से। वायु प्रदूषण वर्तमान में बहुत गंभीर समस्या बन चुका है। जब वायु में हानिकारक गैसें, हानिकारक कण मिल जाते हैं तो इससे वायु प्रदूषित हो जाती है। वर्तमान समय में गाड़ियों से निकलने वाले धुएं, हानिकारक गैसें वायु में मिल जाती है और वायु प्रदूषित कर देती है। कारखानों से निकलने वाले धुएं, जहरीली गैसें वायु को प्रदूषित कर रही है। जीवाश्म ईंधन के जलने, कोयले के जलने से भी वायु में प्रदूषण बढ़ रहा है। जब कचरे को हम जलाते हैं तो कचरे से भी बहुत जहरीली गैस निकलती है जो वायु को प्रदूषित करती है। स्मोकिंग भी एक बहुत बड़ा कारण है जो कि वायु को प्रदूषित करता है। देखिए, गाड़ियों से निकलने वाली खतरनाक गैसों में कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड है।
इंडस्ट्रियल से जो गैसें निकलती है वो सल्फर डाइऑक्साइड है। जब कचरे को जलाया जाता है तो उससे मीथेन गैस निकलती है जो एक जहरीली गैस है। इसके अलावा स्मोकिंग भी वायु प्रदूषण को बढ़ाती है। अब मैं कुछ गैसें बताता हूँ जो वायु प्रदूषण का कारण है। कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर ऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, अमोनिया, छोटे छोटे धूल के कण या राख के कण, ये सब पर्यावरण प्रदूषण को बढ़ाते हैं। अब मैं आपको कुछ रिपोर्टें बताता हूँ जिससे आप समझ पाएंगे कि वायु प्रदूषण कितना खतरनाक है। स्टेट ऑफ ग्लोबल एयर की एक रिपोर्ट के मुताबिक जो लोग लंबे समय तक घर से बाहर रहते हैं उनमें स्ट्रोक, मधुमेह, दिल का दौरा, फेफड़े के कैंसर, फेफड़े से संबंधित बीमारियों की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और उनमें बीमारियां काफ़ी ज़्यादा देखी भी गई है। इसके अलावा इसके कारण उनको अपनी जान भी गंवानी पड़ती है और रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि अधिकतर लोगों को जो अपनी जान गंवानी पड़ती है वो PM 2.5 से जुड़ी होती है। अब ये PM 2.5 और PM10 क्या होता है, मैं इसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ। PM का मतलब पार्टिकुलेट मैटर होता है जो कणों के बारे में हमें बताता है। 2.5 और 10 कणों के आकार को हम बताता है। 2.5 कण के आकार काफ़ी छोटे होते हैं जिन्हें हम आँखों से नहीं देख सकते। इसके अलावा PM10 कणों का आकार धूल के कणों के आकार के बराबर होता है। इन दोनों ही तरह के कणों की हमारे वायु में मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ रही है जिसके कारण हमें कई सारी बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है। जब ये दोनों कण सांस के जरिए हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं तो इनसे हमें सांस की प्रॉब्लम होती है, फेफड़ों की बीमारियां उत्पन्न होती है। इसके अलावा खांसी और अस्थमा जैसी बीमारियों का भी हमें सामना करना पड़ता है। हाई ब्लड प्रेशर, दिल का दौरा, इस तरह की बीमारियां भी इनसे बढ़ती है। PM 2.5 के बढ़ने से धुंध छा जाती है और हमें दिखाई नहीं देता और इन सब का सबसे ज़्यादा असर बुजुर्गों और बच्चों पर पड़ रहा है। मुझे उम्मीद है आप लोगों ने इस क्लास में बहुत कुछ सीखा होगा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि पर्यावरण प्रदूषण के अन्य कौन कौन से कारण हैं, वायु प्रदूषण और किन किन कारणों से फैलता है। ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि हमारे एटमॉस्फेयर को, पशु पक्षियों को, पेड़ पौधों को वायु प्रदूषण के कारण कौन कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी और आप ये समझने में सफल रहे होंगे कि हाँ, पर्यावरण को स्वच्छ बनाने में हमें हमारी जिम्मेदारी निभानी चाहिए, हमें हमारा योगदान देना चाहिए। तो ज़रूर नेक्स्ट क्लास में आइएगा। अगर आपको ये क्लास पसंद आई तो इसको ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ज़रूर आइएगा।